माजी के मकबूल बॉलीवुड डांसर व मज़ाहिया हीरो गोविंदा को 3 दिन बाद अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। गोविंदा 3 दिन कबल अपने ही पिस्तौल की सफाई करते हुए इत्तफाकी गोली लगने से जख्मी हो गए थे। गोविंदा को पांव में गोली लगी थी, जिसे फौरी तौर पर मुंबई के निजी अस्पताल पहुंचाया गया था, जहां इमरजेंसी में उनका ऑपरेशन करके उनकी गोली निकाल दी गई थी। अगरचे पहले ही दिन डॉक्टर्स ने वाज़ेह किया था कि गोविंदा की तबीयत खतरे से बाहर है, ताहम इसके बावजूद उन्हें 3 दिन तक अस्पताल में रखा गया। 3 दिन बाद गोविंदा 4 अक्टूबर की दोपहर को अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया और उनके अस्पताल से बाहर आने पर उनके हजारों मद्दाह बाहर जमा हो गए। गोविंदा ने अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद मद्दाहों से बात करते हुए नेक ख्वाहिशात करने पर उनका शुक्रिया भी अदा किया। गोविंदा